Midea front load washing machine model MWMFLO70HEF। प्रॉब्लम इसमें भी सेम प्रॉब्लम, मशीन बंद है मगर यहाँ इस बार यहाँ से पानी ले रहा है। इसका भी इनलेट वाल्व ख़राब है। कल के वीडियो में यहाँ से पानी ले रहा था मशीन बंद होने के बाद भी। अभी हम इसमें इनलेट वाल्व चेंज करेंगे। एलजी का हम लगाने वाले हैं। ये इनलेट वाल्व ख़राब है, इसको हम इसमें लगाएंगे एलजी का। इसमें स्टार एलएनकी लगता है इस तरह का। ये दूसरा कंप्लेंट आया इनलेट वाल्व का। ये चुना वाला जो अभी निकाला, अभी हम इसको लगाएंगे। हमने चेंज कर दिया है। इसमें एलजी का इनलेट वाल्व बैठता है माइडिया में। अभी हम चालू करेंगे। डेलिकेट स्टार्ट। तो आपने देखा माइडिया में एलजी का इनलेट वाल्व बैठता है। हमने इसमें चेंज किया है इसको, इसका प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। थैंक्स। अगर आपकी मशीन में भी माइडिया का है तो उसमें आप एलजी का इनलेट वाल्व लगा सकते हैं। तो हमने इसमें लगाया। थैंक यू।